कोई भी स्टार इनके लिए नहीं है अनजाना, हिट फिल्म देने के इनके फॉर्मूले को सबने है माना। बनाकर सोनम कपूर और धनुष को सुपरस्टार, ये नहीं रही है किसी के लिए भी अनजानी। मेल डोमेन में अब ये है हस्ती जानी मानी। You are about to meet one of the most powerful women producers of Bollywood. So let's catch up with Krishika Lulla on High Tea with me, Simi Chandok. Must watch. It's hot. After Sanjay Dutt has gone to jail, you have been very supportive of Manita Dutt, while a lot of people have actually left the trouble shows. You make friends for a reason. There was also a recent controversy कि संजय दत्त कहीं पे घर पे बैठे थे और किसी ने कोई MMS लीक कर दिया। आपको कहीं पर डाउट्स नहीं थे कि मैं इतनी बड़ी पिक्चर के लिए सोनम कपूर को चूज कर रही हूँ? अक्षय कुमार एंड जॉन इब्राहिम वर प्लेइंग द रोल्स ऑफ जिगलोज। स्टार प्रोड्यूसर्स का ज्यादा क्लाउट होता है एज कम्पेयर टू अनदर प्रोड्यूसर, उनकी आपस में दोस्ती तक खत्म हो जाती है सिर्फ एक रिलीज डेट को लेकर। आजकल प्रमोशन के नाम पर क्या कुछ नहीं होता, बहुत सारे प्रोड्यूसर्स ऐसे हैं जो प्रमोशन के नाम पर किस हद तक जाते हैं और एथिक्स को इतना कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। आप कितना कुछ करेंगी प्रमोशन के लिए और कितने एथिक्स को कॉम्प्रोमाइज़ करेंगी? हे कृषिका, वेलकम टू हाई टी। थैंक यू सिमी। तो कृषिका, कहीं पर आप अक्षय कुमार और जॉन इब्राहिम को जिगुलो बना देती हैं, कहीं पर आप सोनम कपूर को इतनी मैनिपुलेटिव लवर बना देती हैं, और कहीं पर आप प्रियंका को सुसाइडल बना देती हैं। हाउ डू यू मैनेज टू गेट सो मेनी स्टार्स एंड डू सो मेनी डिफरेंट काइंड ऑफ मूवीज? सिमी, आई डू बिलीव इन मेकिंग डिफरेंट काइंड ऑफ जॉनर्स। आपने जब देसी बॉयज बनाई तो आपने बहुत ही कॉन्ट्रोवर्शियल थीम यूज़ की। इट वॉज अबाउट जिगलोज, यू नो, अक्षय कुमार एंड जॉन इब्राहिम वर प्लेइंग द रोल्स ऑफ जिगलोज। मुझे बहुत ही मज़ा आया अक्षय के साथ और जॉन के साथ काम करने में, क्योंकि जो टिप्स मुझे मिलते थे तो आई वॉज टू रियली एन्जॉय। जैसे कि अक्षय एक्चुअली वॉज माई इज़ माई ब्रदर। ही टॉट मी हाउ टू प्ले इन iPad, द गेम्स, यू नो, समटाइम्स यू हैव दोज ब्रेक्स। आई रियली एन्जॉयड, इट वॉज फन फॉर मी, एंड जॉन गेव मी सम वेरी फन टिप। आई वुड लव टू शेयर इट विथ यू। ही सेइंग दैट ही हैड टू शो हिज बॉडी द नेक्स्ट डे ऑफ आर शूट, एंड ही हैड टू बी चिजल्ड एंड नाइस। सो गेस वॉट वॉज द टिप? इट वॉज जस्ट हैव वन और टू ग्लासेज ऑफ शैम्पेन, बट you cannot have water, and the next day see yourself, you'll be chiseled and you'll be gone. Because what does it do? It does the Lasix work, because when you take Lasix it just removes water, and champagne does a small work. So party hard and shoot hard. ye John Abraham aapko keh rahe hain ki aap thodi si champagne pee lo shoot ke ek din pehle raat ko, and agle din aapki body achhi lagegi. This is a great tip. ye tip to mujhe bhi bahut achhi lagi, and we thought that John Abraham is just perfect and he would need to do that. So that's a great tip. Thank you, John. That's a great tip. And aapne jab Sonam Kapoor ko sign kiya, she wasn't really right on top. She was popular, like even now she's known for her dress sense. aapne Sonam Kapoor ko unke career ki ek bahut hi badi super hit di, Ranjana, and most producers would not have banked on her for a super duper hit. What made you sign Sonam Kapoor for Ranjana? Sonam, you've always seen her in that glamour look and all that, but then Ranjana, you see her de-glamour, very simple, very sweet. We needed to take out acting and the most whatever was hidden from a longest time. She did put in a lot of effort. Usne workshop kiya Delhi jaake 4 din ka, but I don't think so an established actress would ever do a workshop. Well, Sonam Kapoor ko aapne choose kiya, ye bahut hi achhi decision thi, lekin aapko kahin par doubts nahi the ki main itni badi picture ke liye Sonam Kapoor ko choose kar rahi hu? And jaise ki aapne kaha, you needed somebody who could do a great job with acting. So Sonam Kapoor was not exactly known for her acting skills until Ranjana. Tell me a normal actress who would do a workshop before her movie starts. She wanted to leave her glam world and prove herself in a different manner.
What do you think? You have seen Ranjana. What do you think about it? I absolutely loved the movie, and I've been a Sonam fan even before I knew that she could act. लेकिन आपने धनुष को भी साइन किया, वो तो हिंदी भी नहीं बोल पाते थे. Dhanush, you know, he's proved himself. I do want to do what my director has asked for. So, did a combined decision. The script needed Dhanush only. बिल्कुल, आपके रोल के लिए तो वो परफेक्ट थे, लेकिन अगर कोई और प्रोड्यूसर आपकी जगह होता या होती, तो वो उनके पास बहुत सारे चॉइसेस थे, जैसे कि आपने अक्षय कुमार, जॉन इब्राहिम, ऐसे टिपिकल कन्वेंशनली गुड लुकिंग स्टड्स के साथ काम किया है पहले, एंड हियर वाज धनुष हु डिड नॉट हैव दैट यू नो बफ्ड अप बॉडी और द कन्वेंशनल गुड लुक्स ऑफ अ बॉलीवुड हीरो. तो आप हमेशा ही फाइट अगेंस्ट ऑड्स करती हैं? यस, आई वांट टू डू दैट. आई एम ट्राइंग टू डू दैट. मैंने अप्रूव भी किया है, तो अच्छा लगता है जो रिस्पॉन्स मुझे मिला है. आई फील वेरी enthralled about it. Krishika, aap ne Manyata Dutt ko bahut support kiya hai through her pregnancy while Sanjay Dutt was still outside, and after Sanjay Dutt has gone to jail, you have been very supportive of Manyata Dutt while a lot of people have actually left the trouble shows. What is happening in Bombay is like you make friends for a reason. I don't make friends for a reason. I make friends because I love friends. Manyata is a very simple person. That's what I like in her, because actually I'm very simple too. So we really got along well. And आपकी friendship Manyata के साथ कैसे शुरू हुई? Met her जब उसकी शादी हो रही थी. That time we started talking. अब तक वो chat बंद ही नहीं हुई है. तो अब तक हम chatting करते रहते हैं. छोटी छोटी बात भी हम लोग शेयर करते हैं. तो आई वॉज देयर फॉर हर. वाई कांट आई बी देयर फॉर मान्यता? हाउ डिफिकल्ट हैज बीन विद हर, एंड हाउ डिड यू मैनेज टू सपोर्ट हर व्हेन संजय दत्त हैड टू गो बैक टू जेल एंड यू नो हर हेल्थ हैज बीन फेलिंग हर? एज अ फ्रेंड, व्हाट हैव यू सीन हर गो थ्रू? शी इज गॉन थ्रू लॉट्स ऑफ अप्स एंड डाउन्स. सो नाउ राइट नाउ इज डाउन बिकॉज आई फील नथिंग स्टेज फॉर एवर. सो नाउ शी इज हैविंग अ लिटिल बैड टाइम. I'm sure it's couple of few months. Everything will be like a sunshine for her now. But how did she take it when people were, you know, being judgmental about it? And there was also a recent controversy कि संजय दत्त कहीं पे घर पे बैठे थे और किसी ने कोई MMS लीक कर दिया. It's not easy for Manyata to take such a controversy. Like it happened, she came for a movie. She was not well. She was unwell. And she came for a movie. उसके बारे में भी लिखा गया. तो I feel really hurt कि somebody wants to just get out of the house. आप बीमार हो, इसका मतलब you have to be in bed. It's not fair. So I invited her for a movie. She did come. You know, after that she's become so conscious that even if she wants to step out, she has to think 10 times. That's not fair, I feel. Absolutely, I agree with you. Krishika, आजकल प्रमोशन के नाम पर क्या कुछ नहीं होता. बहुत सारे प्रोड्यूसर्स ऐसे हैं जो प्रमोशन के नाम पर किस हद तक जाते हैं और एथिक्स को इतना कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं. तो आप क्या समझती हैं कि जब एक मूवी अगर आपको वीक लगती है, तो आप कितना कुछ करेंगी प्रमोशन के लिए और कितने एथिक्स को कॉम्प्रोमाइज़ करेंगी? एथिक्स को कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगी. आई वुड बी वेरी टिल नाउ इरोस इज़ नेवर गॉन बियॉन्ड लाइक ब्रोकन एनी रूल्स ऑफ एनी एथिक. तो आपने कभी भी कोई कॉन्ट्रोवर्सी जानबूझकर क्रिएट नहीं की है? इट्स अ वेरी स्वीट कॉन्ट्रोवर्सीज. इट्स नेवर लाइक ओवर द टॉप डूइंग समथिंग विच इज़ नॉट यू नॉट सपोज टू डू. आई एम श्योर टिल नाउ इरोस इज़ नेवर डन. आजकल ये जो प्रेगनेंसी क्लॉज को लेकर इतनी डिस्कशंस हो रही हैं कि देर शुड बी अ प्रेगनेंसी क्लॉज वेर द हीरोइन इज नॉट अलाउड टू गेट प्रेगनेंट वाइल शी हैज साइंड अ मूवी. You're a woman and you're a producer, so you're obviously a professional. What is your take on that? As a professional, the actress, I'm sure she agrees for it, because when you have given your time, I think you just have to give that much time and do whatever you want after you have finished shooting. आपकी अगर हीरोइन कोई साइन कर चुकी हो मूवी एंड आके अब कह दे कि कृषिका I'm pregnant, तो आप क्या करें अभी? So I'm sure she will say, can I walk out of it if she's not started, and she would allow some other heroine to step in. Simi, now let me ask you some question. Sure. Every time you talk to everyone and you pinpoint on all their bad things in their page 3 and all.
So let me ask you, how did you choose me? I mean, I'm non-controversial. I'm a very simple person. I don't think so you will get any gossip or anything from my side. So I was just wondering कि आपने मुझे क्यों चुना? देखो यही तो बात है कि मैं सिर्फ गलत चीज़ें नहीं बोलती हूँ अपने शोज़ पर, मैं अच्छी और बुरी बात सब कुछ बोलती हूँ अपने शोज़ पर. That's why मैंने आपको चुना. So you said that I say bad things, I say good and bad things. The only thing is that I say things honestly. So that's why you're my show, because this show High Tea is about very glamorous women, very successful women and very unconventional women. So we have chosen women who've been offbeat, who've taken very different paths in life. And you are one of them. यहाँ पे हमारी producers होती हैं, जैसे कि मैंने कहा, भद्दी सी, मोटी सी, बड़ी crude सी. आप ऐसी नहीं हैं, आप इतनी glamorous हैं, आप इतनी sexy हैं और आप बहुत ही successful हैं. तो आप अगर अक्षय कुमार को और जॉन अब्राहम को जिगलोज बना सकती हैं, तो you can be right here on this chair getting interviewed by Simi Chandok. Why not? Deepika, Priyanka, Sonam, you worked with all of them. So how would you rate them on the style quotient? Deepika और चित्रांगदा एक pink dress के लिए लड़ झगड़ रही थी, क्या हुआ था तब? कृषिका, आजकल जो कंपटीशन की बात कर रहे हैं, तो इतना कट थ्रोट हो गया है कंपटीशन कि जो हमारे स्टार्स हैं, प्रोड्यूसर्स बन चुके हैं, एंड उनकी आपस में दोस्ती तक ख़त्म हो जाती है सिर्फ एक रिलीज़ डेट को लेकर. एंड हाउ डिफ़िकल्ट इज़ इट एज अ प्रोड्यूसर जब आप सोचती हैं कि एक रिलीज़ डेट क्लैश हो रही है एंड लगता है कि फिल्म ज़्यादा हो गई हैं और रिलीज़ डेट्स कम हैं? How much pressure do you have कि you have a release date? हम कई बार पढ़ते हैं कि आपके production home की भी movies जब आ रही होती हैं, तो कोई दूसरा बड़ा hero आपके ऊपर भी pressure डाल रहा होता है कि change your release dates. How do you all manage all that politics? We have to manage, क्योंकि हम सब मेहनत करते हैं एक beautiful entertainment picture बनाने के लिए. तो हम रॉस देखता है कि let us always have a good release date. अगर कोई आ जाता है साथ में, तो हम लोग सिर्फ रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप थोड़ा आगे करें या कुछ. अगर नहीं हो पाता तो हम कुछ नहीं कर पाते, लेकिन रिलीज़ करना पड़ता है. जैसे मेरी एक छोटी पिक्चर आई थी चलो दिल्ली, जब मैंने रिलीज़ डेट किया था उस टाइम में सिर्फ दो पिक्चर आने वाले थे. तो वी वर वेरी हैप्पी, बट वेन इट वॉज रिलीज आई थिंक वी हैड एटलीस्ट 11 मूवीज़. So we couldn't do anything, but we all need space. But it doesn't happen always because itni picture ban rahi hai aur days bahut kam hai. So and we have no urge. But what do you think about all these stars जो producers बन चुके हैं, आज इतना ज़्यादा झगड़ा होता है उनका आपस में एक release date को लेकर? क्योंकि सबका पैसा तो लगा होता है और दुख होता है कि अगर किसी और यू नो सम क्लैशेस कम, बिकॉज वी ऑल हैव मेड, सब ने बहुत प्रेशर से पिक्चर बनाई है, प्यार से बनाई है और मेहनत से बनाई है, तो किसी की मेहनत वेस्ट नहीं जाए, उसका दुख होता है. आपको ऐसे लगता है कि स्टार प्रोड्यूसर्स का ज़्यादा क्लाउट होता है एज कम्पेयर टू अनदर प्रोड्यूसर? Yes, होता है कभी कभी, बिकॉज दे आर स्टार्स, दे गेट मोर रिकग्नाइज एंड पीपल डू वॉन्ट टू वॉच द स्टार बीइंग कमिंग एज अ प्रोड्यूसर. बट हम जो भी होता है, लेकिन दे कम टू अस टू इरोस स्टूडियो एंड से लेट्स डू को प्रोडक्शन. बट हैविंग लर्निंग देयर नेम एंड पीपल रिकग्नाइजिंग देम, सो येस इट्स इट इज़ रिकग्नाइजेबल बिकॉज ऑफ द नेम. तो हकीकत यही होती है कि स्टार्स कहते तो हैं कि वो प्रोड्यूस कर रहे हैं, लेकिन देर इज़ ऑलवेज अ को प्रोड्यूसर विद दैम विच इज़ अ बिग प्रोडक्शन हाउस विच इज़ ऑल्सो टेकिंग केयर ऑफ दिस. कृषिका, आप एक प्रोड्यूसर की तरह ड्रेसअप भी नहीं करती हैं. यूजली यहाँ पर जो फीमेल प्रोड्यूसर्स हमने पास में देखी हैं, वो काफ़ी मोटी, काफ़ी अजीब व गरीब लगती हैं. वो कपड़े भी ऐसे ही पहनती हैं एंड दे सीम टू बी मोर मैनली दैन द मेल प्रोड्यूसर्स हियर. तो हाउ डू यू ड्रेसअप सो ग्लैमरस? आपको कई बार इसके लिए कैसा रिस्पॉन्स मिलता है? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने मुझे पूछा, बिकॉज वेन आई स्टार्टेड वॉकिंग इन टू द मैंस वर्ल्ड ऑफ फिल्म इंडस्ट्री, मुझे सब ने बोला कि आप ऐसे ड्रेस नहीं कर सकते, आपको बहुत ही सिंपल होना चाहिए. मैंने बोला क्यों, क्या मैं औरत नहीं हूँ, क्या मैं वूमन नहीं हूँ, आई एम नॉट अ गर्ल और वट एवर, आई लव ड्रेसिंग अप.
इसमें क्या बुरी बात है? यूजली हीरोइंस को आदत होती है कि प्रोड्यूसर्स गंजे मोटे भद्दे होते हैं एंड फीमेल प्रोड्यूसर्स भी यू नो यूजली यू नॉट द टिपिकल फीमेल प्रोड्यूसर. तो जब वो आपको देखती होंगी, यू आर इन गुड शेप, यू ड्रेस अप वेल, यू आर अवेयर ऑफ डिजाइनर ब्रांड्स एंड यू आर प्रॉब्ली एज फैशनेबल और ग्लैमरस एज देम. तो कभी ऐसे लगा है कि दे आर कॉम्प्लेक्स अबाउट यू? आई डोंट थिंक सो. एनी हीरोइन इज कॉम्प्लेक्स अबाउट मी because they know you know everybody is made differently and there's no competition in this. I'm a producer and they're actor. They're there for being in front of the camera. I'm here to be behind the camera. So what is the competition? If I look good and all, it will help them ki okay, let me get better in a nice way, in a good manner. So achhi baat hai. And Krishika, mujhe bahut acha lagta hai when women love to dress up and they take care of their bodies. And आपका वॉक इन क्लॉजेट इज गोना बी अ ट्रीट फॉर माय व्यूअर्स. तो हम उन्हें वो भी दिखा दें. चलो लेट्स गो. बिल्कुल. दीपिका, प्रियंका, सोनम, यू वर्क्ड विद ऑल ऑफ देम, सो हाउ वुड यू रेट देम ऑन द स्टाइल क्वोशेंट? दीपिका और चित्रांगदा एक पिंक ड्रेस के लिए लड़ झगड़ रही थी, क्या हुआ था तब? तो यह वी आर इन कृषिकाज वॉक इन क्लॉजेट जहां पर ये तैयार होती हैं. कृषिका लव्स कलर, राइट? कृषिका आपको कलर बहुत पसंद है? यस, आई लव कलर्स. आई जस्ट एंजॉय वेयरिंग ब्राइट कलर्स बिकॉज इट मेक्स मी ऑलवेज हैप्पी. I have all different kind of outfits. Like this is also one of my favorite. It is so simple but glamorous. When we're talking about style, if we had to talk about our Bollywood girls, Deepika, Priyanka, Sonam, you worked with all of them. So how would you rate them on the style quotient? I would say Deepika, Sonam and Priyanka. ओके. आप जब देसी बॉयज कर रही थी तो दीपिका और चित्रांगदा अपेरेंटली एक पिंक ड्रेस के लिए लड़ झगड़ रही थी, क्या हुआ था तब? इट हैपेंस बिकॉज वन हीरोइन ऑलवेज सेज कि उसकी ड्रेस क्यों मेरे ड्रेस से बेटर है. तो कभी कभी हो जाती है लेकिन ऑल इज फन एंड गेम्स. तो कभी कभी एक चड्डी गंजी के लिए कोई हीरो हीरोइन आपस में लड़ रहे होते हैं, आप कैसे रिजॉल्व करती हैं फिर वो प्रॉब्लम? उसके लिए भी दूसरा कुछ बेटर लाना पड़ता है, देन ओनली दे सेटल डाउन. देखा, प्रोड्यूसर का जॉब इतना ईजी नहीं होता है. आपके लिए कितना आसान या कितना मुश्किल था फ्रॉम बीइंग अ हाउसवाइफ एंड अ सोशलाइट टू गेट इनटू द रोल ऑफ बीइंग अ बॉलीवुड प्रोड्यूसर? आई मस्ट से दैट माय डैड हैज गिवन मी ऑल द इंस्पिरेशन बिकॉज व्हेन ही इज द वन ही इज टू फाइनेंस ऑल द हिंदी मूवीज. सो आई वाज वेरी फैमिलियर विद ईच एंड एवरी वन. सो इट वाज वेरी इजी फॉर मी टू जॉइन माय फैमिली बिजनेस. इट वाज अ ब्यूटीफुल जर्नी. इट्स ऑल थैंक्स टू हिम. ही वांटेड मी टू बी अ पार्ट ऑफ दिस इंडस्ट्री एंड हियर आई एम ऑल बिकॉज ऑफ माय डैड. ही इज माय डैडी हू स्टार्टेड इरोस. दिस इज माय बॉस सुनीता. Behind every successful woman, there's a man. My husband Sunny has been so supportive. I must give a lot of credit to him. Without my men in my life, I wouldn't be here. Great job. So now we've spent a day with you at your workplace, beautiful theater, your office is really glamorous, so is your wardrobe. We've had a wonderful chat with you. Thank you so much for spending time with us and being on High Tea with us. It's been a wonderful chat with It's my pleasure and Simi, you are a sweetheart. Thank you. Always a pleasure. Thank you for interviewing me.